नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। मैं एयरफोर्स एलडीसी डिफेंस जॉब एक्सपर्ट चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ। आज हमारा इंग्लिश टाइपिंग का पाँचवा दिन है, चौथा दिन है। और 3 दिनों के वीडियोज हम पहले ही चैनल पे अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो वो ज़रूर देखिए। आपको यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट और ईजी टाइपिंग सिखाई जाती है। तो मात्र 10 दिनों में 6 महीने का कोर्स करवाया जाता है। कुछ भाई कह रहे थे कि सर एडमिट कार्ड से रिलेटेड वीडियोज़ देख रही है। तो भाई फालतू वीडियोज़ तो हम बनाते नहीं इस चैनल पर कभी भी। जो झूठी इन्फॉर्मेशन होती है उससे बच्चों को मिसगाइड होती है, तो हम वो काम नहीं करते। और जैसे कोई एडमिट कार्ड आएगा, नया एडमिट कार्ड आएगा, तो आप लोगों को ज़रूर इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। और बच्चों की भारी डिमांड थी कि सर टाइपिंग सिखा लीजिए, क्योंकि एग्ज़ाम तो हो चुका है कुछ बच्चों का और कुछ की तैयारी है वो शानदार तरीके से हो गई है, तो उनको टाइपिंग की ज़्यादा ज़रूरत है। तो उनके लिए टाइपिंग का भाई बंदोबस्त करना अपना ये काम है। क्योंकि मैंने प्रॉमिस किया था, जब भर्ती आई थी उस टाइम प्रॉमिस किया था आप सबसे कि जब तक आपकी फाइनल रिजल्ट ज्वाइनिंग नहीं आ जाती तब तक इस भर्ती से रिलेटेड आपको एकमात्र यही चैनल मिलेगा जो आपको स्टार्टिंग से नोटिफिकेशन से लेकर ज्वाइनिंग लेटर तक पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन देगा और हर चीज़ में आपकी हेल्प करेगा। अगर आपकी रिटर्न की तैयारी अभी तक नहीं हुई है और 15-20 दिन 25 दिन का महीने भर का टाइम एग्जाम में एडमिट कार्ड नहीं आया है, तो आप हमारा पेड बैच ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें आपको सारा कुछ करवाया जाएगा, सारा कुछ अपलोडेड है। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी उसमें अपलोडेड है, क्योंकि पीछे भी एग्ज़ाम हुए थे उसमें हमारे बच्चे भी थे 3-4 सेंटर के जिसमें एग्ज़ाम हुए थे, उसमें हमारे बैच से बाहर कुछ भी नहीं गया। तो बच्चों ने बहुत शानदार एग्ज़ाम दिया था। और आप भी चाहते हैं तो वो पेड बैच ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कीजिए। इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी और चैनल के अबाउट सेक्शन में भी अवेलेबल है। चलिए बात करते हैं आज हमारी टाइपिंग की। तो ये अपना कीबोर्ड है, बड़ा साधारण सा है, तो थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। ये है अपनी होम रो पूरी की पूरी बीच वाली, इसको बोलते हैं डाउन रो, ठीक है। और इसको ये डाउन रो या बॉटम रो दोनों नाम है इसके। और ये जो है ये अपर रो है, इसको अपर रो बोलते हैं क्योंकि ऊपर रहेगी ना। तो होम रो के बारे में हमने पूरा कर लिया था। इसके कुछ वर्ड भी दिए थे मैंने और उम्मीद करता हूँ आपने वो प्रैक्टिस भी किए होंगे और आपकी उंगलियों को सेट भी हो गए होंगे, आपको काफ़ी हेल्प भी मिली हुई होगी। तो आज हम बात करते हैं। आप एक चीज़ नोटिस करोगे, आपका जो क्यू है वो ए के थोड़ा सा लेफ्ट में है, हल्का सा लेफ्ट में है, दिख रहा है ना आपको। ये इधर है, वो क्यू थोड़ा सा इधर है। सेम यही चीज़ ये अपना सेमीकोलन है, पी इसके थोड़ा सा लेफ्ट में है। तो ऊपर वाली रो में थोड़ी सी लेफ्ट रहती है। वैसे अपना जो कीबोर्ड है वो थोड़ा सा वी शेप में रहता है, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे QAZ, ठीक है, तिरछा हो गया। ये सेम चीज़ इधर से है, पी सेमीकोलन और इस टाइप से। तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे। अपनी जो उंगलियां हैं वो अपने लिटिल फिंगर ए पे, रिंग फिंगर एस पे, मिडिल फिंगर डी पे और इंडेक्स फिंगर है वो एफ पे रहेगी, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये मैंने सारी उंगलियां प्रेस कर ली। अब क्यू को अपने को प्रेस करना है, तो जो ए की उंगलियां है ये वाली लिटिल फिंगर, तो इससे अपने प्रेस करेंगे इधर से, ठीक है। इधर से प्रेस करेंगे AQ, ठीक है। यही चीज़ एस पे होगी अपनी जो रिंग फिंगर है, तो इससे एस दबाएंगे और इससे W दबाएंगे। मुझे थोड़ा अनकंफर्टेबल फील हो रहा है क्योंकि मैंने हाथ से जो मोबाइल पकड़ रखा है और कीबोर्ड थोड़ा सा पास में है, तो उस चीज़ को थोड़ा सा एडजस्ट कीजिएगा। अपनी जो मिडिल फिंगर है वो डी पे रहती है और डी से अपन ई को प्रेस करते हैं। थोड़ा सा तिरछा ना लेफ्ट वाला, तो लेफ्ट वाले इसी से कंट्रोल करेंगे। इंडेक्स फिंगर है वो अपनी ऐप पे है, ठीक है। ये आप देख पा रहे होंगे थोड़ा सा निशान भी लगा हुआ है एफ और जे पे। तो अपनी जो इंडेक्स फिंगर है वो इधर ही रहनी चाहिए। तो ये अपना एफ हो गया, ये अपना आर हो गया, तिरछा। अच्छा एक चीज़ और, अपन एफ से इस इंडेक्स फिंगर से ही टी को प्रेस करेंगे। आर और टी दोनों इसी से कंट्रोल होंगे और एफ भी इसी से कंट्रोल होगा और जी भी इसी से कंट्रोल होगा। ये चारों बटन RTFG ये सारे अपने इंडेक्स फिंगर से होंगे, ठीक है। सेम चीज़ आपको इधर देखने को मिलेगी। ये अपना सेमीकोलन है, ये K और ये अपना J। तो अपना इंडेक्स फिंगर इस पे रहेगी और अपना जो सेमीकोलन पे लिटिल फिंगर रहेगी, ठीक है। उसके बाद अपन इसी से P प्रेस करेंगे, जैसे थोड़ा सा लेफ्ट में। जो अपने रिंग फिंगर है L, थोड़ा सा लेफ्ट में O। अपने जो इंडेक्स मिडिल फिंगर है K, इसे I, J से U और इसी से अपने को Y को प्रेस करना है। T तो उसमें कवर हो ही गया, U और Y दोनों इसी से प्रेस करने हैं, ठीक है।
जे इसी पे आ ही जाएगा, एच भी इसी पे प्रेस करना है क्योंकि जी तो उस पर जो अपना लेफ्ट आता है उसके इंडेक्स फिंगर पे आ गया, तो एच बी सी से कवर करना है, यानी वाई यू एच जे इस इंडेक्स फिंगर से होंगे और आर टी एफ जी उससे होंगे। ठीक है, जैसे आप देख पा रहे होंगे ये मैंने सारी उंगलियां प्रेस कर ली, क्यू वापस ए स्पेस, डब्लू वापस एस स्पेस, ई वापस डी स्पेस, आर वापस एफ स्पेस। ठीक है, यही चीज़ अपने इधर करेंगे, सेमीकोलन। अच्छा, अपने पी से स्टार्ट करते हैं, पी वापस सेमीकोलन स्पेस। आप ढंग से देख नहीं पा रहे होंगे, अभी देखिए, ओ वापस एल स्पेस, आई वापस के स्पेस, यू वापस जे स्पेस, वाई वापस जे स्पेस, एच इस पे आ ही जाएगा अपने ये तो अपने को होम रो वाली लाइन में मैंने आपको बता ही दिया था। सेम चीज़ ऐसी है, आर वापस स्पेस, टी वापस स्पेस, जी वापस स्पेस। अच्छा, कुछ लोग क्या करते हैं, शुरू में देखिए क्या होता है कि अपनी ये जो उंगलियां हैं दो, लिटिल फिंगर और रिंग फिंगर, ये ढंग से काम नहीं करती। आप क्यू को प्रेस करोगे ना तो आपकी उंगली टैब पे चली जाएगी या डब्लू पे चली जाएगी, तो इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई। शुरू में मुझे भी होती थी, मुझे लगा यार कहीं मेरी उंगलियों में कुछ दिक्कत तो नहीं है, फिर मैं लगातार करता रहा तो ठीक हो गई थी। कुछ लोग क्या करते हैं, आप समझने की कोशिश कीजिएगा, वो इस तरह से दबाते हैं, जैसे अपने को वोट लिखना है तो डब्लू एच ए टी इस तरह से लिखते हैं, तो क्या इस तरह से कभी स्पीड आ सकती है? इम्पॉसिबल है। इस टाइपिंग का मतलब यही है कि अपनी ये जो 5 उंगलियां ही साथ की और 4 उंगलियां ही साथ की, ये 9 काम करनी चाहिए, और जो लेफ्ट है उसके लिए 5 उंगलियां ही साथ की और 4 उंगलियां ही साथ की काम आनी चाहिए, तो ये काम होता है। तो आपको इसमें 9 उंगलियों का काम होता है, ये अपने यंत्र है एक तरीके से। ठीक है, तो उस हिसाब से आपकी स्पीड कभी नहीं आई पाएगी। तो आप इस तरह से प्रैक्टिस करोगे। आज आपका काम यही है कि आपको उंगलियों को मेमोरी याद करानी इधर से, जो मैंने आपको बताया है। एक बार फिर से प्रैक्टिस करते हैं अपन, क्यू वापस ए स्पेस, डब्लू वापस स्पेस, ई वापस स्पेस, आर वापस स्पेस, टी वापस स्पेस। सेम चीज़ आपको इधर करनी है, पी वापस स्पेस, ओ वापस स्पेस, आई वापस स्पेस, यू वापस स्पेस, वाई वापस स्पेस। ठीक है, थैंक यू सो मच। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, कमेंट जरूर कर देना, मैं हर कमेंट का रिप्लाई करता हूँ, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। बस, थैंक यू सो मच।